लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे सर्दियों में लंबे समय तक चलने वाली खांसी से पाएं राहत। मैं आपको टिप्स बता रहा हूं, उस टिप्स से आप अपने खांसी से राहत पा सकते हैं। भाई शुरू करते हैं आज का वीडियो। सर्दियों में लंबे समय तक चलने वाली खांसी न केवल असहजता पैदा करती है बल्कि ये आपकी रोजमर्रा की जिंदगी पर भी असर डाल सकती है। ठंडी और शुष्क हवा, कमजोर इम्यूनिटी और वायरल इन्फेक्शन इसकी मुख्य वजह हो सकती है। अगर ये समय पर ठीक ना हो तो ये फेफड़ों और गले से जुड़ी गंभीर बीमारियों का कारण बन सकती है। सर्दियों में खांसी से राहत पाने के लिए आप कुछ घरेलू नुस्खों और जीवन शैली में बदलाव अपना सकते हैं। यहाँ हम आपको 7 आसान और असरदार टिप्स बता रहे हैं जो लंबे समय तक चलने वाली खांसी से राहत पाने में मदद करेंगे। पहला है अदरक और शहद का इस्तेमाल करें। अदरक और शहद खांसी के लिए सर्दियों में इस्तेमाल होते आ रहे हैं। आप ऐसा ही बोल सकते हैं, अदरक और शहद खांसी के इलाज के लिए सदियों से इस्तेमाल होते आ रहे हैं। अदरक में सूजन कम करने वाले गुण होते हैं जो गले की खराश और बलगम को कम करते हैं। शहद गले को नरम करता है और इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करता है। 1 कप गर्म पानी में अदरक के छोटे टुकड़े उबालें, इसे छानकर शहद मिलाएं और दिन में 2-3 बार पिएं। इस उपाय से जल्द आराम मिलेगा। दूसरा, भाप लें। भाप लेने से गले और नाक के मार्ग में जमा बलगम को ढीला करने में मदद करता है। ये सर्दी और खांसी दोनों के लिए फायदेमंद है। गर्म पानी में पुदीने के पत्ते डालें और भाप लें। भाप लेते समय सिर पर तौलिया रखें और गहरी सांस लें। दिन में 3 से 4 बार भाप लेना फायदेमंद होता है। तीसरा, तुलसी और काली मिर्च का काढ़ा पिएं। तुलसी में एंटीबैक्टीरियल और काली मिर्च में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। ये दोनों मिलकर गले की खराश और खांसी को ठीक करने में मदद करते हैं। इसे गुनगुना करके दिन में 2 बार पिएं तो जल्दी आराम मिलेगा। गर्म पानी से गरारा करें। गर्म पानी में थोड़ा सा नमक मिलाकर गरारा करने से गले की सूजन और दर्द में आराम मिलता है। ये इन्फेक्शन को भी खत्म करता है। दिन में 2-3 बार गरारे करें, खासकर सुबह और रात में। पर्याप्त पानी पिएं। सर्दियों में शरीर में पानी की कमी हो सकती है जिससे गला सूख सकता है। गर्म पानी या हर्बल टी का सेवन करने से गले को राहत मिलती है और खांसी कम होती है। सादा गर्म पानी, अदरक वाली चाय या गर्म या हल्दी दूध का सेवन करें। धूल और धुएं से बचें। सर्दियों में धूल और प्रदूषण खांसी को बढ़ा सकते हैं। बाहर जाते समय मास्क पहनें। घर को साफ और धूल मिट्टी से मुक्त रखें। धूम्रपान से पूरी तरह बचें। इम्यूनिटी वाले आहार लें। सर्दियों में खांसी से बचने के लिए इम्यूनिटी बढ़ाने वाले आहार जैसे संतरा, आंवला, गाजर, हल्दी और सूखे मेवे का सेवन करें। विटामिन सी से भरपूर फलों का रस पिएं। रोज गुनगुने दूध में हल्दी मिलाकर पीना फायदेमंद होता है। सर्दियों में लंबे समय तक चलने वाली खांसी को अनदेखा ना करें। अगर खांसी 1 सप्ताह से ज्यादा समय तक बनी रहे तो डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें। जो हमने आपको बताया है वो उपाय अपनाकर आप सर्दियों में खांसी से बच सकते हैं और अपनी सेहत को बेहतर बना सकते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो। कैसा लगा हमें जरूर बताएं। धन्यवाद।